नमस्कार दोस्तों। तो ये यहाँ पर बर्लिन जर्मनी के अंदर ये इंडिया की तरह यहाँ पर पिजन्स यहाँ पे आए हुए हैं, कबूतर। और एक नए प्रकार का कबूतर हमें दिखाई दिया। देखो ये बड़ा ही शानदार है ये। मतलब आपको लग रहा होगा कि यहाँ पंछी वंछी कहाँ होंगे। देखो है ना, लोगों ने कुछ ये जो इन्होंने यहाँ पे अपना देखो उड़ गए सारे के सारे।